दोस्तों, इस लड़के ने इन 3 लड़कियों के बालों को एक पुल से बांध दिया, केवल यह चेक करने के लिए कि उसके लिए सबसे मजबूत बालों वाली लड़की कौन सी है, और जिस भी लड़की के बाल इसे पसंद आ जाएंगे वह उसी लड़की को अपनी पत्नी बनाएगा। तभी पहली वाली लड़की की बारी आती है, लेकिन उसके बाल कमजोर होने की वजह से वह नीचे गिर जाती है। फिर इस मोटी लड़की की बारी आती है। इस लड़की के बाल मजबूत तो बहुत होते हैं, लेकिन जब वह लड़का इसके बालों को छूता है तो उसकी हाथ में जख्म हो जाते हैं। जबकि इस लड़की के बाल भी उसे पसंद नहीं आए तो उसने उसे भी नीचे गिरा दिया। आखिर में बारी आती है इस सुंदर लड़की की, लेकिन उसे देखने से पहले यदि आप भी इस तिरंगे का दिल से सम्मान करते हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में अपने प्यारे देश का नाम जरूर लिखें। तभी इस लड़की के बाल लड़के को पसंद आ जाते हैं, जिससे दोनों की शादी